अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ हूँ एक नई वीडियो के साथ। LG TV इसका आवाज़ का प्रॉब्लम है। इसमें वॉल्यूम प्रॉब्लम है, इसका ऑडियो सेक्टर में प्रॉब्लम है। तो ये IC है इसका, ठीक है, जो मैंने चेंज किया है। तो आवाज़ इसकी ऑन हो गई है, मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसके साथ एक ट्रांजिस्टर लगा होता है, ये वाला है। इसका नंबर भी मैं आपको दे देता हूँ। तो अगर आपका IC चेंज करने के बावजूद भी आपकी आवाज़ नहीं आ रही, तो आपने ये ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा होता है। ये दो ट्रांजिस्टर होते हैं इसके, एक ये और एक ये है। इसका नंबर है S7142 7142। तो आपने ये रिप्लेस करना, ये चेंज कर देना। अगर आप इसको निकाल भी देंगे तो इसकी आवाज़ आ जाएगी। तो ये देखें, अभी मैंने आवाज़ इसकी बंद की हुई है। जिसने बच्चे को जन्म दिया हो, यानी कि वो ही दूध पिला सकती है जिसने बच्चे को जन्म दिया। तो ये हो चुका, ओके बिल्कुल। तो अब मैं आपको IC दिखाता हूँ। तो गाइस, ये है इसका साउंड सेक्टर। ये LG का टीवी है, इसका आवाज़ का प्रॉब्लम था। आवाज़ IC जो था, साउंड सेक्टर वो ख़राब था। IC के साथ ये ट्रांजिस्टर भी था, तो ये दोनों रिप्लेस कर दिए हैं। अब इसकी आवाज़ आ रही है। अभी मैंने आपको आवाज़ चेक करवाई थी। तो अभी हम इसको दोबारा ऑन करते हैं। तो आपने वीडियो पूरी फुल देखनी है और वीडियो को स्किप नहीं करना, ताकि आपको पता चले कि क्या प्रॉब्लम थी। आपकी पॉलिसी थी वो ये था कि मदीना मुनव्वरा हिजरत से पहले आप आवाज़ सुन रहे हैं, आवाज़ आ रही है। उसने अपने उमैर रज़ी अल्लाह तआला को जो मुअल्लिम बनाकर भेजा और बाकायदा तौर पर। तो किसी भी LG TV को प्रॉब्लम हो तो आपने जस्ट उसका IC चेंज करना है। अगर IC चेंज करने से पहले आपने ये ट्रांजिस्टर जो है S7142 इसको चेक कर लेना, और इसके साथ एक ट्रांजिस्टर ये लगा हुआ है, इसको भी चेक कर लेना है। तो उम्मीद है कि आप इन ट्रांजिस्टरों से आवाज़ ओके हो जाएगी। अगर नहीं होती तो फिर आपने IC चेंज करना है। तो IC का नंबर है इसका, मैं आपको बता देता हूँ। TD 4297 TD 4797 है। तो गाइज़, मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो कर दें लाइक और शेयर। अब मिलते हैं नेक्स्ट किसी ऐसी वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।